लिख दी हो, तो फॉर एग्ज़ाम्पल आप एज़ अ स्टूडेंट भी हैं, तो आपको पता चल जाना चाहिए कि हमारे जो घर वाले बंदे को या बाहर वाले बंदे को जिसका ये केस आया है, उसको ये कंडीशन है। जब फॉर एग्ज़ाम्पल आप जाते हो ना फॉर एग्ज़ाम्पल की तरफ या क सर्जरी की तरफ या कार्डियक के जिसके अंदर इंटरेस्ट हो और फॉर एग्ज़ाम्पल आपको सर्जन जो होता है उसकी वो इकोकार्डियोग्राफी की रिपोर्ट लगाकर दे कि हाँ जी जनाब इसके अंदर ये मरमर सुन आपके आ रहे हैं और आपको पता ना चले, तो वो अच्छे भले ठाड़े भी करता है, बेइज़्ज़ती करता है अच्छी भली वाली फिर। कि फिर बंदा देखता है कि यार ये चल क्या रहा है, ठीक है? तो ये आपको पता होना चाहिए। अब हम जो आपका मरमर आगे डिस्कस करने लगे हैं, वो है आपका मिट्रल रिगर्जिटेशन वाला। कौन-सा मिट्रल रिगर्जिटेशन वाला। तो देखते हैं कि मिट्रल रिगर्जिटेशन का क्या सीन होता है। मिट्रल रिगर्जिटेशन, मिट्रल रिगर्जिटेशन, एम डॉट या फिर आपने कहना ट्राइकस्पड रिगर्जिटेशन। इनने दोनों को देख लेना है, ट्राइकस्पड रिगर्जिटेशन या मिट्रल रिगर्जिटेशन, ठीक है? अब देखें, थोड़ा-सा आप लोगों ने गौर करना है, फॉर एग्ज़ाम्पल ये आपका हार्ट साहब है, हार्ट के अंदर ये जनाब आपने इस तरह देखना है कि ये जनाब मसला पता कहाँ किसका आ रहा है? मसला आ रहा है इसका और मसला आ रहा है इसका। मसला यानी कि मिट्रल वाल्व का और ट्राइकस्पड वाल्व का। रिगर्जिटेशन का मतलब क्या होता है? रिगर्जिटेशन का मतलब ये होता है कि आपका ब्लड आपके वेंट्रिकल से दोबारा बैक फ्लो, आपके ब्लड आपके वेंट्रिकल से दोबारा बैक फ्लो। मतलब कि यहाँ से वेंट्रिकल से ब्लड दोबारा बैक फ्लो और इधर जाए, इसको हम कहते होते हैं रिगर्जिटेशन, बैक फ्लो होना। अब मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि आपका ये बैक फ्लो होगा तो होगा क्यों? मतलब कि ये किस कंडीशन में बैक फ्लो होगा? ओ भाई आपका बैक फ्लो उसी कंडीशन में होगा जैसा कि फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इस तरह एक जनाब एक ग्लास है, उसको मैं वो जनाब या किसी भी चीज़ को इस तरह मैंने पकड़ा हुआ है गुब्बारे को, ठीक हो गया, उसके अंदर पानी है, उसको मैं इस तरह डुबाता हूँ। जब मैं इस तरह डुबाता हूँ तो उसका पानी पीछे भी जाएगा और आगे भी जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है? ये एक या इस तरह आपने ये इस तरह समझना है कि सिंपल सी बात है, जब आपका यहाँ पर जो ब्लड है, वो यहाँ पर आ गया और जब ये आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा, जब ये आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो इसके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ब्लड आपका पीछे भी जाएगा और आपका ब्लड आपका आगे भी आएगा। तो ये जब आपका जब जो आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो इसको हम क्या कहते हैं? शाबाश! जब आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो हम इसको क्या कहते होते हैं? जल्दी करें, जल्दी करें। तो इसको हम कहते होते हैं जनाब आपका एक तरह का सिस्टोलिक, ठीक हो गया? और ये आपका जब सिस्टोलिक होता है, ये कॉन्ट्रैक्शन होती है, तो अब आपका ब्लड पीछे जा रहा है, ब्लड आपका पीछे जा रहा है। तो अब आपको एक बात तो पता चल गई कि यार ये जो है ना सिस्टोलिक मरमर है। आपको ये बात 100% कन्फर्म होगी कि ये कौन-सा मरमर आपका सिस्टोलिक मरमर है, ठीक है? अब आपने ये देखना है कि यार ये है तो सिस्टोलिक मरमर, लेकिन ये कौन-सा सिस्टोलिक मरमर? इसके लिए हम जो टर्म यूज़ करते हैं वो होता है होलो सिस्टोलिक मरमर या फिर पैन सिस्टोलिक मरमर। आप इसको होलो सिस्टोलिक मरमर भी कह सकते हैं या फिर आपका क्या होता है एक तरह का पैन सिस्टोलिक मरमर। तो जो आपका फॉर एग्ज़ाम्पल ऐसा मरमर जो कि मिट्रल रिगर्जिटेशन की वजह से या फिर ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन की वजह से सुनना हो, उस मरमर को हम कहते हैं आपका होलो सिस्टोलिक मरमर या फिर क्या होता है आपका पैन सिस्टोलिक मरमर। तो आपने ये चीज़ें बतानी है। उसके बाद आपका दूसरा क्या होता है? इन दोनों का हम देखते होते हैं आपका लाउडेस्ट मरमर भी ब्लोइंग मरमर के नाम से भी जाना जाता है। कौन-सा होगा? ब्लोइंग मरमर। देखें अगर फॉर एग्जांपल मिट्रल वाल्व की रिगर्जिटेशन हो रही है, अगर फॉर एग्जांपल मिट्रल वाल्व की रिगर्जिटेशन हो रही है, तो फिर जो होगा वो कहाँ सुनाई देगा? आपने कहना कि वो लाउडेस्ट सुनाई देता है आपके अपेक्स के अंदर और वो रेडिएट करता होता है जनाब आपके एक्सिला की तरफ। कहाँ पर? आपके अपेक्स के ऊपर आपको लाउडेस्ट सुनाई देता है और आपके एक्सिला की तरफ जाता है। तो आपने ये बात करनी है। तो मैं आप लोगों से एक बात पूछता हूँ, ऐसा कौन-सा मरमर था जो कि लाउडेस्ट करता था बेस के ऊपर और करोटिड की तरफ जाता था? शाबाश! वो मरमर आप किसमें वो कौन-सा मरमर था? वो था आपका इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर, क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो मरमर। और ऐसा कौन-सा मरमर है जो कि जनाब आपका एक तरह का मतलब कि आपने ये कहना है कि वो मरमर आपका कौन-सा होता है जो कि जनाब आपका एक्सिला के ऊपर होता है और वो सॉरी अपेक्स के ऊपर होता है और रेडिएट करता है आपके एक्सिला की तरफ। तो वो आपने कहना है कि हाँ जी जनाब ये जो मरमर होता है वो कौन से आपका मिट्रल रिगर्जिटेशन का मिट्रल के अंदर इश्यू है, ठीक है? तो आपके मिट्रल के अंदर जब भी इश्यू होता है वो जनाब आप 5th इंटरकोस्टल स्पेस में जाते हो। कहाँ जाते हैं? आपके लेफ्ट साइड पर 5th इंटरकोस्टल स्पेस पर जाते होते हो। यो हम देखेंगे कि हम पिक्चर के अंदर भी देखेंगे क्या सीन है, मैं आप लोगों को दिखा दूँगा, ठीक है? तो ये जनाब आप लोगों को पता चल गया। उसके बाद आप लोगों को पता होना चाहिए कि मिट्रल रिगर्जिटेशन जो हम देखते हैं ये किसमें हम देखते हैं? मोस्टली हम इस्केमिक हार्ट डिसीज़ के पेशेंट में देखते होते हैं, ठीक हो गया? और उसके बाद हम देखते हैं वो बंदे जिसमें लेफ्ट वेंट्रिकुलर डायलेशन हो जाती है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर डायलेशन हो जाती है। और देखिए आपकी लेफ्ट वेंट्रिकुलर डायलेशन हो जाती है। तो ये बात आप लोगों को पता होनी चाहिए कि इसके अंदर हम ये देखते होते हैं। अब हम आ जाते हैं जनाब आगे और आगे देखते हैं कि आगे का क्या सीन होता है, ठीक है? तो यहाँ तक किसी बच्चे का कोई भी क्वेश्चन है मिट्रल के अंदर मिट्रल रिगर्जिटेशन के अंदर तो वो बंदा पूछ सकता है। शाबाश! कोई ऐसा बच्चा जिसका कोई क्वेश्चन हो? एनीवन?
ओके हो गया। तो अब हम आते हैं जनाब आगे, और आगे देखते हैं कि क्या होता है, आगे देख लेते हैं, ठीक है। लेकिन मीटर रिगर्जिटेशन रेडिएट किस साइड पे होता है? मीटर रिगर्जिटेशन जो होती है वो साइड जिस पर रेडिएट का होता है वो होता है आपका एक्सिला, मतलब कि ये बाजू की तरफ, ठीक है, बाजू की तरफ जा रहा होता है। और कहाँ से शुरू होता है? ये अपेक्स से शुरू होता है और इस तरह जाता है, मतलब कि अपेक्स से शुरू होकर आपके एक्सिला की तरफ जाता है। अब हम आते हैं आगे, और आगे देख लेते हैं कि जनाब आपका ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन के अंदर हम क्या देखते होते हैं। ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, तो ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन को जब आप देखते हो ना फॉर एग्जांपल, तो आपने ये बात अपने माइंड में रखनी है कि इसके अंदर ये मोस्टली होता है आपका एक तरह का ट्राइकस्पिड एरिया पर ये लाउडेस्ट होता है। अब हमको ये बात का पता हो कि यार ट्राइकस्पिड वाल्व कहाँ होता है, ऐसे कौन से बच्चे जिनको पता है कि ट्राइकस्पिड वाल्व कहाँ पे होता है? शाबाश। आपका जो ट्राइकस्पिड वाल्व होता है वो कहाँ पर होता है? ट्राइकस्पिड वाल्व, हाँ जी, ट्राइकस्पिड वाल्व आपका कहाँ पर होता है? कोई ऐसे बच्चे जिनको पता हो कि ट्राइकस्पिड वाल्व कहाँ पे होता है? आपके फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, शाबाश महानूर। तो आपका कहा होता है वो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होता है, ठीक है, लेफ्ट फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पर होता है, वहां पर लाउडेस्ट होता है। और ये सुनता हम किस वजह से है? ये हम देखते हैं जनाब आपका रिमेटिक फीवर की वजह से हो सकता है, ये इनकी वजह से। लेकिन ये डिसऑर्डर्स कम आते हैं किसकी वजह से, किसकी वजह से हो सकता है, ये कम पूछा जाता है, दूसरी चीजें ज्यादा पूछी जाती हैं, ठीक है। तो अब मेरे ख्याल में आपको पता चल गया होगा कि मीटर रिगर्जिटेशन के अंदर और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन के अंदर हम कौन सा मरमर सुनते हैं। तो अभी हम आते हैं जनाब आपके आगे मरमर की तरफ, के आगे कौन सा मरमर होता है? वो होता है जनाब आपका, अभी हम जो देखने लगे हैं इसको हम कहते हैं एक तरह का वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट के अंदर क्या होता है? वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट के अंदर कौन सा होता है? वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। देखिए इस बात को आपने थोड़ा सा गौर करना है कि वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट का सीन क्या होता है, ठीक है। अब आपका अब हमारा ये कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा वेंटिकुलर वाला। वेंटिकुलर सेप्टल डिफेक्ट वाला जो सीन होता है वो आपने इस तरह देखना है, देखें फॉर एग्जांपल ये आपका एक तरह का ब्लड है, सॉरी हार्ट है। इस हार्ट का ये लेफ्ट साइड है, ये आपकी राइट साइड है, ठीक है। और यहाँ पर ब्लड आपका क्या होता है? एक तरह का इसका इसका मसला है, वेंटिकल का मसला है, सेप्टल का, ठीक है। जब आपका एक तरह का, आपको पता है कि लेफ्ट साइड पर प्रेशर ज्यादा होता है, जब लेफ्ट साइड पर प्रेशर ज्यादा होता है तो ब्लड कहाँ से कहाँ जाएगा? लेफ्ट से राइट की तरफ जाएगा, ठीक होगा। तो आपका सीन ये होगा कि फॉर एग्जांपल आप इस तरह समझे कि यहाँ पर 10 ml था, यहाँ पर आपका 10 ml था, यहाँ पर 20 ml था, कितना था आपका? 20 ml था। अब प्रेशर इस साइड पर ज्यादा है, जब इस साइड प्रेशर ज्यादा है तो जो ब्लड होगा वो यहाँ पर आपका बहुत ज्यादा आ जाएगा, मतलब कि तकरीबन 25 ml से ज्यादा आ जाएगा, ठीक होगा। तो यहाँ पर ब्लड अब बहुत ज्यादा आ गया, आपका ब्लड बहुत ज्यादा आ गया। जब आपका ब्लड यहाँ पर बहुत ज्यादा आता है, ठीक हो गया, तो आपका वेंटिकल एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट करता है। जब आपका वेंटिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो इसकी वजह से आपका ब्लड पीछे की तरफ जाता है, क्या रहता है आपका? पीछे की तरफ जाता है। तो अब मुझे आपने थोड़ा सा गौर करके बताना है, वो कंडीशन जिसमें जनाब आपका वेंटिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हो और ब्लड आपका ट्राइकस्पिड की वजह से यानी कि पीछे की तरफ जाए, वो कंडीशन कौन सी होती है? पहले ये बताते हैं कि आपका ट्राइकस्पिड वाल्व को क्लोज करके पीछे की तरफ, वो होती है रीगर्जिटेशन की कंडीशन। वो कौन सी कंडीशन होती है? आपकी रीगर्जिटेशन की कंडीशन होती है, ये तो सबको पता है, ठीक है। अब देखिए वेंटिकल कॉन्ट्रैक्ट की वजह से पीछे की तरफ जा रहा है, तो अब आपका कौन सा हो गया? एक तरह का होलोसिस्टोलिक मरमर हम इसमें देखते हैं। क्या देखते हैं हम? पैन सिस्टोलिक मरमर देखते हैं आपका, या होलोसिस्टोलिक मरमर देखते हैं। मतलब कि हम पूरे का पूरा वो मरमर देखते हैं जैसा कि हमने ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन वाले में मरमर देखा था, सेम टू सेम हम वही मरमर देखते हैं, ठीक है। तो आपने कहना है कि होलोसिस्टोलिक मरमर, ठीक हो गया। उसके बाद लाउडेस्ट कहाँ होगा? आपके ट्राइकस्पिड एरिया पर। इस तरह पूछा जाता है कि लाउडेस्ट वेयर, आपने कहना है ट्राइकस्पिड एरिया पर। और उसकी वजह से और कौन सा मरमर आ सकता है? आपने कहना है कि आपका जो मरमर आ सकता है वो हो सकता है जिसके चांसेस हो, क्योंकि जैसे ये ब्लड बाहर की तरफ ऐसे गया, ऐसे ब्लड इधर भी तो जाएगा, और इधर से जब गुजरेगा तो यहाँ पर भी साउंड पैदा कर सकता है। मुझे अब आप लोगों ने बताना है कि आपका यहाँ पर जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करें और यहाँ पर जब आवाज आपकी पैदा हो, वहां पर कौन सा मरमर था? शाबाश। यहाँ पर कौन सा मरमर था जब आपकी आवाज पैदा हो और आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो? हमने किया है थोड़ी देर पहले, वो था आपका इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर। वो कौन सा था आपका? इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर। तो आपने कहना है कि हम मोस्टली आपके वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट के अंदर जो मरमर्स देखते हैं, मेनली आपका जो पावरफुल होता है वो आप एक देखते हो, वो कौन सा? आपका होलोसिस्टोलिक मरमर। लेकिन होलोसिस्टोलिक मरमर के साथ आप इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर भी देख सकते हो। तो यहाँ तक अगर किसी बच्चे का वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट के अंदर कोई क्वेश्चन है तो वो बंदा पूछ सकता है कि वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट हम क्यों देखते हैं। वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट आपके बच्चों के अंदर होता है, मस्कुलर भी हो सकता है, आपको पता है, ये मैं पीडीएस के अंदर ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो वरना हम नेक्स्ट आगे कंटिन्यू करें।